एक कबूतर ने गलती से रेल की पटरी के बीच अपना छोटा सा घोंसला बना लिया। रोज ट्रेन की आवाज सुनकर वो डर जाता, लेकिन अंडों को छोड़कर कहीं नहीं जाता था। एक दिन दूर से तेज ट्रेन आती दिखी। कबूतर ने फटाफट अपने अंडों को चोंच से उठाकर पटरी से बाहर सुरक्षित जगह पर रख दिया। ट्रेन धड़धड़ाते हुए निकल गई, लेकिन अंडे बच गए। कबूतर ने फिर एक सुरक्षित पेड़ पर नया घोंसला बना लिया। थोड़े दिनों बाद उसके अंडों से प्यारे प्यारे बच्चे निकले। कबूतर के बच्चे ने लाइक करो, लाइक और सब्सक्राइब करो, जल्दी